गाइस, आपने कई सारी हॉरर फिल्म्स देखी होंगी एंड हॉरर फिल्म्स में जो सस्पेंस एंड थ्रिलर वाला पोर्शन होता है वहाँ पे कई सारे साउंड ट्रैक्स आपने साउंड सुने होंगे। बट दोस्तों, जो हॉरर फिल्म में साउंड ट्रैक यूज़ किया जाता है वो इंफ्रासाउंड होता है, जो कि ह्यूमन के लिए इम्पॉसिबल होता है उसे सुनना। फिर भी इंफ्रासाउंड यूज़ किया जाता है क्योंकि इंफ्रासाउंड के ज़रिए वो एनग्जाइटी क्रिएट करते हैं, वो हार्ट पैल्पिटेशन क्रिएट करते हैं। इनफैक्ट वो लोग उससे आपको कपाते हैं, मतलब कि जो हार्ट पैल्पिटेशन होता है अनइवनली बीट करता है, आप घबरा जाते हैं, जो एनग्जाइटी होती है वो सारा चीज़ इंफ्रासाउंड की मदद से होता है। क्या इससे पहले तक आपको ये बात पता थी? और अगर पता नहीं थी नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और ऐसे ही हॉरर फैक्ट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।